राम राम दोस्तों, आज के मिनी व्लॉग में आपका जल्दी से जल्दी स्वागत करता हूं। तो लास्ट तक मिनी व्लॉग में बने रहना। फिलहाल मैं टोली भरने के लिए गया था क्योंकि मेरे आज बॉकेट आया हुआ था और खाद की टोली भरी जाती थी। और मैं आपको अगला सीन बाद में दिखाऊंगा। और पहले मैंने ये सीन दिखाया है, उसके बाद मैं आपको बॉकेट दिखाऊंगा। ये देख लो आपका, इस बॉकेट से हमारे खाद की टोली भरी जाती है। उसके बाद में खेत में डाली जाती है। उसके बाद में जो खाद का प्रोसेस होता है वो सब किया जाता है। उसके बाद में मैं आगे टोली भरी चुकी थी और मशीन ले था। उसके बाद में गाइस मैं लास्ट में टोली डाल दी थी। और उसके बाद में मैं गया था मेरी डिक्की पर। डिक्की का बहुत नज़ारा अच्छा लगा और आपको बता दिया। और थैंक यू।